આતંકવાદીઓ દ્વારા બોમ્બ બ્લાસ્ટની ઘટનાઓ સંદર્ભે ગુજરાત રાજ્યના ખેડા જિલ્લાના કઠલાલ તાલુકાના ખલાલ ગામ પાસે આવેલ એનએસજી કમાન્ડો ટ્રેનિંગ સેન્ટર ખાતે બોમ્બ ડિસ્પોઝલ ટ્રેનિંગના પૂર્ણાહુતિ પ્રસંગે આમ યુનિટના એડીજીપી પી કે રોશનની ઉપસ્થિતિમાં પૂર્ણાહુતિ કાર્યક્રમ યોજાયો હતો કેન્દ્ર સરકારના હોમ અફેર વિભાગ એમએચએ દ્વારા પંદર દિવસ ચાલેલી ટ્રેનિંગ દરમિયાન ભારતના પાંચ રાજ્યો ગુજરાત રાજસ્થાન એમપી દીવ દમણ દાદરા હવેલી તથા ગાંધીનગર બીએસએફના બોતેર પોલીસ જવાનોને બોમ્બ સ્કોડના તાલીમ પામેલ એનએસજી કમાન્ડો દ્વારા તાલીમ આપવામાં આવી હતી આ તાલીમ દરમિયાન કઈ રીતે બોમ્બને ડિસ્પોઝલ કરવો બોમ્બની જાણકારી કઈ રીતે મેળવવી બ્લાસ્ટ પછીની તપાસ તેમજ બોમ્બની જાણકારી મળે એટલે કે વિવિધ બોમ્બ ડિટેક્શન એન્ડ ડિસ્પોઝલ કરવો તેમજ તે વખતે શું કરવું તે થિયરીકલ અને પ્રેક્ટિકલ જ્ઞાન એનએસજી કમાન્ડો દ્વારા આપવામાં આવી હતી તાલીમ બાદ શીખેલા બોતેર જવાનો અન્ય જવાનોને તાલીમ આપશે તેમજ જ્યાં પણ જરૂર પડશે ત્યાં બોમ્બને નિષ્ક્રિય કરવા તૈયાર રહેશે આ તાલીમ કેન્દ્ર સરકાર દ્વારા અને ગુજરાત રાજ્ય પોલીસના સહયોગથી આપવામાં આવી હતી આ કાર્યક્રમમાં બોમ્બને નિષ્ક્રિય કરવા માટેના સાધનોનું પ્રદર્શન પણ ગોઠવાયું હતું પૂર્ણાહુતિ સમારોહમાં શ્રેષ્ઠ જવાનોને પ્રમાણપત્ર અપાયા હતા આ પ્રસંગે મુખ્ય અતિથિ એ ડીજીપી પી કે રોશનને જણાવ્યું કે આ શીખેલા પોલીસ જવાનો બીજા જવાનોને ટ્રેનિંગ આપે ત્યાં રાજ્યના તમામ જિલ્લાઓમાં જિલ્લા કક્ષાએ બોમ્બ ડિસ્પોઝેબલ યુનિટ બનાવે कारण के की पण घटना बने पुलिस पहला पहुँची जाती तो पड़े सीखेलाय प्रे विशाल पाटीदार सहित पुलिस उपस्थित रहा था यहाँ जो आप देख रहे हैं ये पिछले दो सप्ताह से बॉम डिस्पोजल की ट्रेनिंग चल रही है जो की एनएस जी कंडक्ट करा रही है आप जानते हैं एनएस जी इंडिया की सबसे स्पेशलाइज फोर्स है इस काम के लिए इसमें पार्टिसिपेंट जो है गुजरात के अलावे बगल में राजस्थान हो गया एमपी हो गया उसको अंदर दादा नगर हवेली है दमन है बी एस एफ है सभी से टोटल सेवेंटी टू पार्टिसिपेंट थे उन सबको बम डिस्पोजल का बेसिक से लेकर के एडवांस ट्रेनिंग बताएगी जो इक्विपमेंट क्या क्या होते हैं कैसे यूज़ करना होता है क्या प्रिकॉशन लेने होते हैं कैसे आइडेंटिफाई करते हैं बम को कैसे उसको ट्रीट करते हैं कैसे कलेक्ट करते हैं कैसे उसको निष्क्रिय करते हैं ये सब चीज़ की जानकारी दी गई है लोगों को तो इम्पोर्टेंट इसलिए कि आप देखते हैं कि आज कल जो घटनाएँ घटती है बम ब्लास्ट की या आतंकवादी घटनाएं ये काफ़ी ज़्यादा हो गई है ये कोई एक पार्ट ऑफ द कंट्री या एक स्टेट तक लिमिटेड नहीं है जहाँ पे कोई सोचता नहीं तो वहाँ भी ये घटनाएँ घटती है यहाँ तक गुजरात जो कि इंडिया के सेफेस्ट स्टेट में आता है आप पता है यहाँ पर अक्षरता में क्या हुआ था अहमदाबाद में क्या हुआ था तो जब ये घटनाएँ घटती है तो एन जी क्या है कि सबसे स्पेशलाइज फोर्स भले ही है बट उसको वहाँ पर मैसेज जाएगा वहाँ तैयारी करेगी आएगी तब तो तक में काफ़ी टाइम निकल जाता है तो जो लोकल पुलिस होती है वही फर्स्ट रिस्पॉन्डर होती है सबसे पहले वही पहुँचती है वो पहुंच करके उसको बेसिक पता हो कि क्या करना है और क्या नहीं करना है वो बहुत जरूरी होता है उससे क्या होता है कि एक तो आप आ, आ, आदमी की यह क्या नुकसान होता है जान जो जाने की जो डर होता है वो कम हो जाता है उसके अलावा जो एविडेंस होते हैं जिससे कि आप बाद में से पकड़ते हैं वो सब डिस्ट्रॉय नहीं होते ये तभी संभव है जो आपको स्टेट लेवल पे मतलब कि जीरो जो होता प्लेस जीरो हो, जहाँ पर घटनाएं घटती है, है वहाँ पे आपके पास कोई स्पेशलाइज फोर्स हो उस पर्पज़ से अभी एक फैक्ट ये तो चार इसलिए बताए बाकी कंट्री के दूसरे पार्ट में भी चल रहे हैं पर्पज़ ये है कि हर एक स्टेट के पास यहाँ तक हर एक डिस्ट्रिक के पास अपनी स्पेशलाइज टीम हो ताकि जब भी ऐसी कुछ घटना घटे तो वो वहाँ पर सब सबसे पहले पहुँच करके जो बेस्ट करना संभव वो करें ताकि पब्लिक की कोई प्रॉपर्टी का कोई लॉस नहीं हो या फिर कोई एबंस डिस्ट्रॉय नहीं हो जी सर सर ये कितने दिन की ट्रेनिंग हुई और पूरे पूरे भारत से किस किस स्टेट से वो आए ये ट्रेनिंग दो सप्ताह की थी लास्ट फर्स्ट ऑफ जुलाई से शुरू हुआ था जी इसने बताया कि ये गुजरात के अलावा बगल में राजस्थान है वहाँ से आई एम से है उसके बाद अपना जो दो आइलैंड है यहाँ पे दादर नगर हवेली डू जी।, जी उसके और बी एस एफ अपनी यहाँ पे है जो फ्रंटियर है बी एस एफ की गांधीनगर जी तो ये पांच छह स्टेट से और बी एस एफ की टीम थी ट्रेनिंग थी इसमें टोटल सेवेंटी टू थे i myself Sakshi kumar patel student of class 11 science from madhakar english medium school i was first ranker of my school in 10th standard and second ranker of nadiad lead school helps in clearing concepts of every subject for example chapter of science was very lengthy and somewhat hard to understand when we started it through the animated video provided by lead it was very easy for us to understand so, when the question related to that came in exam, which was complex, we were easily able to answer them.